हेलो दोस्तों, ये मर्सिडीज बेंज का 207 EZS ESL है और ये गाड़ी में इग्निशन ऑन नहीं हो रहा है। देखिए अभी हमने इसको टेबल पे कनेक्ट कर लिया है, इसका सॉकेट वगैरह सब लगा लिया है इसका, और देखिए ESL का और इसका सॉकेट सब लगा लिया है। अभी हम चेक करेंगे। देखिए चाबी घूम रही है लेकिन इग्निशन ऑन नहीं हो रहा है। और जैसे ही चाबी डालते हैं इग्निशन के स्टीयरिंग लॉक अनलॉक होना चाहिए। देखिए अनलॉक नहीं हो रहा है, आप सुन सकते हैं ये लॉक में है। और जैसे ही चाबी हम डालेंगे ना तो ये अनलॉक होना चाहिए, ये अनलॉक नहीं हो रहा है। तो हम चेक करेंगे। ये EZS में भी प्रॉब्लम आने से ऐसा होता है और ESL में भी प्रॉब्लम आने से होता है। तो अभी हम फर्स्ट EZS को चेक करेंगे। अभी मैं इसको खोल के चेक करता हूँ। अभी हमने इसको खोल लिया है, अभी चेक करेंगे। तो हमने इसको अभी रेडी कर लिया है, ये इसमें ही दिक्कत था तो हमने उसको रेडी करा। अभी चेक करके देखेंगे। चलिए अभी फिट करके चेक करके देखेंगे। फिर हम इसको कनेक्शन करके चेक करेंगे। अब जैसे कि मेरा मीटर का कनेक्शन ऑलरेडी लगा हुआ है और इसका भी लगा हुआ है, इसको कनेक्ट कर लेते हैं। देखिए अनलॉक हो गया, इग्निशन ऑन हो गया और स्टीयरिंग भी देखिए अनलॉक हो गया। ये जैसे ही मैं निकालता हूँ आप आवाज़ सुन सकते हैं। जैसे ही मैं चाबी अभी ये लॉक है, जैसे ही मैं चाबी डालूँगा ये अनलॉक होगा। देखिए आवाज़ सुन सकते हैं, देखिए अनलॉक हो गया। और जैसे मैं ऑन करूँगा तो मीटर इग्निशन सब ऑन हो गया। ESL में भी प्रॉब्लम रहने से इग्निशन ऑन नहीं होगा और EZS में भी रहने से वो फॉल्ट आता है। तो हमारा काम कंप्लीट हो गया। अगर आपको मर्सिडीज बेंज EZS ESL या किसी भी कार का ECU रिपेयर करवाना है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।